वेलकम फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं फेब्रेक्स प्लस सिरप के बारे में। फेब्रेक्स प्लस सिरप की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, जैसे कि इसके यूज़, डोज, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर आपके बच्चे को सर्दी, जुखाम, बुखार, बंद नाक, गले में खराश, छींक आना जैसी कोई भी समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फेब्रेक्स प्लस सिरप एक कोल्ड सिरप है जिसमें कॉम्बिनेशन है पैरासीटामोल 125 mg 5 ml में, क्लोरोफेनेरामाइन 1 mg 5 ml में, फेनाइलफ्रीन 5 mg 5 ml में होता है और इसे इंडिको फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से बच्चों में सामान्य सर्दी, जुखाम, बुखार के लक्षणों के इलाज के लिए इसका यूज किया जाता है, जैसे कि सर्दी, खांसी, जुखाम, नाक बहना, बंद नाक, गले में खराश, आंखों से पानी आना, छींक आना, जकड़न, शरीर दर्द और बुखार जैसी समस्याओं के इलाज के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है और यह गाढ़े बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी, सांस लेने में आसानी हो जाती है। अगर आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार या इनसे जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप अपने बच्चे को यह सिरप दे सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के कुछ नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट के बारे में। वैसे तो इस सिरप के कुछ नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं, जैसे कि जी मचलाना, उल्टी, दस्त, चक्कर आना। वैसे ये नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट अपने आप ही ठीक हो जाएंगे। अगर ये साइड इफ़ेक्ट अपने आप ठीक ना हो तो इस सिरप को अपने बच्चे को देना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप की डोज के बारे में। इस सिरप की डोज वैसे तो आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें, क्योंकि इसकी डोज बच्चे की आयु और वजन के हिसाब से दी जाती है। जैसे कि 10 किलोग्राम वजन के बच्चे को 5 ml, मतलब 3 से 5 साल के बच्चे को 5 ml, और 20 किलोग्राम वजन के बच्चे को 10 ml, मतलब 6 से 8 साल के बच्चे को 10 ml आप सुबह शाम खाना खाने के बाद दे सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप को यूज करते समय किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपके बच्चे को लीवर या किडनी से जुड़ी कोई भी समस्या है तब इसे यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य ले लें और इस सिरप को अपने बच्चे को अधिक डोज में ना दें। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप की MRP के बारे में। इस सिरप की MRP है 60 ml सिरप आपको 89 रुपये में हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। आशा करता हूँ आपको फेब्रेक्स प्लस सिरप की संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। मेडिसिन नॉलेज से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।